अगर मेरी आवाज आ रही है तो मुझे कहीं सेफ उतारना, क्योंकि मेरा नेट बहुत धीरे चल रहा है अभी। Let's go! Fall back to safe zone. लोड हो गया। Fall back to safe zone. थोड़ा करे इनवाइट कर देगा, तो तूने वही कर दिया, इनवाइट कर दिया, मैंने एक्सेप्ट कर लिया। Enemies ahead! भाई साहब एक Let's go! चल Search for vehicles. Get in the car. Get in the car. Enemies ahead! Someone has been here. Enemies ahead!
गन मार करो I got supplies. I got supplies. यार से किसी I'm out. I got supplies. Need ammo. Marked an enemy's death crate. Fall back to safe zone.
Fall back to safe zone. Let's go. भाई मेरे पास तो ठीक ठाक हेल्थ है। 4 कोल्ड ड्रिंक, 3 पेन किलर और 2 फर्स्ट एड, ठीक ठाक ही है। आजकल बॉट भी साला आराम कर रहा है। नहीं। Get in the car. तुम चला कैसे रहे हो? चलो चलो चलो। हेल्थ का सामान तुम मुझसे ले सकते हो तो किसी को जरूरत दे है। देना भाई, मेरे पास है नहीं हेल्थ का सामान। भाई कहाँ चलना है ये बताओ। Fall back to पहले जोन में safe चलो। zone. दो मेरा भी कर रहा है। चलो जॉर्जो चले। जॉर्जो खत्म हो गया होगा भाई, कोई जॉर्जो में बचा नहीं होगा। नहीं, जॉर्जो के वो सामने जो बिल्डिंग है वहाँ पे सिटी शूटिंग रेंज के पास चल सकते हैं। कैंपिंग कर लेंगे और क्या। अबे यार अभी पिंग विंग बहुत दिक्कत दे रहा है, इसलिए सेफ खेलना भाई जरूरी है। बहुत ज्यादा है। 16 बंदे बचे हैं बस। चल भाई हॉस्पिटल के पास, कोई टेंशन नहीं। हॉस्पिटल चलना है। जॉर्जो सिटी ले चल रहा था यार। पहले थोड़ी लूट कर ले। बोलो। चल लेते हैं। चलो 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 चलो। यही वाला पार्ट है जॉर्जो के पास। Enemies ahead. स्कोपिंग करेगा क्या? हॉस्पिटल चलने को था भाई। वैसे चल सकते हैं उधर, पर ज्यादा अच्छे स्कोप नहीं है अपने पास। भाई स्नाइपर भी नहीं मेरे पास है। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक से 15,000 चलो हॉस्पिटल ही चलते हैं, वहाँ पे लूट करके देखते हैं। अगर जोन बना तो ठीक है, वरना चलेंगे कहीं पे। क्लियर चली क्लियर। भाई किधर जाना है? Enemies
ahead. बंदे हाँ प्लेयर चल रहा है बढ़िया। राइट से ले राइट सीधे गेट में पता चला यहाँ पे भी बंदे घुमा रहा था, बंदे तो नहीं है। चलो बस ये कि ज्यादा मत टहलना बाहर। यहाँ पे क्या है ना, ये हॉस्पिटल थोड़ा नीचे है तो बंदे आराम से और अपने पास कुछ रखा नहीं है। भाई हेल्थ जिसके पास तो भाई देते मेरे को यार। ठीक है ठीक है ठीक है। 7 की एमो रुक दहीला में किसने चला गया? भाई 5 की एमो चाहिए मेरे नहीं को। है अपने ये चिंता मत। Enemies ahead. किधर है भाई? चल तेरे लिए मैंने गोलियां उठा ली एमो। नहीं मुझे कोई 5 की की बंदूक मिल चाहिए। जाए। हाँ 5.56 की। नहीं उसके नहीं चाहिए। I got कोई ढंग का स्कोप supplies. नहीं है। या किसी को फोर ग्रिप मिले तो बताना, मेरे को फोर ग्रिप चाहिए, एंगल फोर ग्रिप। इसकी स्टेबिलिटी बहुत अच्छी है ना, इसलिए बहुत सही चलती है बंदी। अबे जा तो रहा है पर देख के जाइयो, तेरे ऊपर रश ना हो जाए। बस 7 की एमो है और पड़ गया। I got supplies. क्योंकि I got supplies. I got supplies. Enemies ahead. अभी दी तो थी तेरे को, कम पड़ गई क्या? ओ फक, स्कोप मिल गया भाई, एटेक्स मिल गया यार। भाई स्नाइपर है। एटेक्स कोई मेरे ढंग की पास है स्नाइपर भाई। लेके बैठा है क्या? भाई एटेक्स मेरे पास खुद है पहले से, स्नाइपर नहीं। रुक मैं चेक करता है। मेरे पे मिनी है, चल फिर भी ले ले आजा। हाँ मेरे बच्चे, किधर है तू? आयुष नीले मेड से आजा। रुक वहीं रुक वहीं रुक वहीं रुक। आ गया बे, नीचे नीचे। उसका जो स्कोप है वो मेरे को देते हैं, 4x अगर कुछ भी है तेरे पास तो देते हैं। यूएमपी में लगाना है। चल ठीक है, हो गया अपना काम। क्लियर Enemies चाहिए किसी ahead. को? मैं दोबारा मार करेंगे 3x नहीं 3x नहीं 3x किसी पे 3x अगर नहीं, स्कोप नहीं हो तो मुझसे ले लो। एनिमी एनिमी। Mark
Marked an airdrop. Someone has been here. बंदे हैं क्या उधर? Search for vehicles. गाड़ी सामने से स्मोक तो दिया गई। किसी Enemies ने। ahead. कवर में रहे आयुष, कवर में। ओपन में घूम रहे हैं, ओपन में कोई भी मार डाले। किसी पे सप्रेसर है क्या एसएमजी का? भाई दो ही बंदे हैं यार। नहीं नहीं, बग्गी खड़ी थी मैंने बोला। सात का एमो भाई किसी पे अगर है तो दे दो, क्योंकि मुझ पे तो नहीं है। अरे 5 का एमो जरूर है मेरे पास, वो भी भाई ज्यादा नहीं 5 का है, है। थोड़ा सा ही है। 3 नंबर को देते Let's go. चलो जोन में चलें। भाई गाड़ी लेके चलते हैं। कार लेके आता हूँ, रुक मैं। भाई मेरे को ऊपर किट दे रहा था, मेडी अबे किट। बिना गाड़ी के कोई कवर भी नहीं है यार, खुले में कैसे दौड़ोगे? भाई गाड़ी में आ जा। अभी जोन काफी बड़ा है हिसाब से देखा जाए तो। पहाड़ी पे जा सकते हैं वैसे अपन, पर पहाड़ी पे मेरे हिसाब से चलो। कैंपिंग हो चुकी होगी। आप चला रहे हो, चलाओ। अरे मैं आगे चेक कर लेता हूँ। अरे हाँ बंदे तो हैं इधर, गाड़ी खड़ी है घरों पे। अंदर ले चलो, अंदर अंदर अंदर। वो नहीं आएगा, वो नहीं आएगा। ड्रॉप लुटा है। कोई है, बंदे हैं देखो, कहा था मेरे ऊपर फायरिंग हो रही है। घरों पे बंदे हैं, घरों पे। सामने गाड़ी खड़ी है ना, वहां पे शायद से उस घर में कैंपिंग करके कोई बैठा है। तो Enemies प्लीज ahead. चेक कर लें। पंकज जी हटो, पंकज जी हटो। देखो रश वगैरह कर रहे हो तो फिर गाड़ी सबसे बेस्ट है। इधर इधर Enemies ahead. ये है, हम तो बिना ओपन में गाड़ी चलाऊंगा, ओपन में मार लो आजा। हाँ वहाँ गाड़ी खड़ी है, वही वाला ना। Enemies ahead. निकलो जा रहा था। ओ भाई ओम चला रहा है, ओम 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 चला रहा है। क्या क्या अबे भाई मेरे को भी कर दे पंकज जी। मुझे नहीं पता, यही मम्मी ने स्मोक करो स्मोक करो स्मोक नहीं, करो। पीछे पीछे मार देगा, पीछे मार देगा, पीछे मार देगा। यहीं पे ठीक है। अबे मेरे पास है, रुक जाओ मेरे पास कोई आ जाओ, मैं रुक।
मैंने स्मोक ड्रॉप किया है तक। उधर नहीं उधर अगर नहीं आओ उधर तो नहीं स्मोक उधर कर नहीं लेना। उधर नहीं। ये बंदे आ रहे हैं बंदे आ रहे हैं बंदे आ रहे हैं भाई रश कर रहे हैं। जल्दी आओ जल्दी आओ। अरे यार मेरे पास वो नहीं। अरे यार रश हुआ अपने ऊपर रश हुआ। भाई मेडिकेट नहीं है मेरे पास भाई। पंकज भाई मेडिकेट आयुष को इधर दे आ। दे यार। जल्दी अभी रश नहीं किया, अभी रश कर दिया उनने। गाड़ी आई गाड़ी आई। रुक जा रिवाइव दे जल्दी। हो सकता है वो बम रश बम नहीं कर बम। रहे हैं। अबे 2 3 पूरा एक स्क्वाड है उधर। अबे यार चलो कोई ना कोई ना। देख के आयुष मूव कर दे। कवर में जा कवर में जा कवर में जा, मर जाएगा। कोई यूजी चला रहा है यूजी चला रहा है कोई। ऐसा कर अंदर जा उसके। कोई और भी यूजी चला रहा है। अरे यार डैमेज तक नहीं यहाँ से दिखा है निकलो ये। बंदों को। सब एक जगह पे मत रहो, मर जाओगे। देख के। भाई मेडिकेट दे क्या। अरे यार आयुष यहाँ से बंदे चेक कर। इसके ऊपर चढ़ के, इसके ऊपर चढ़ जा। वाइट वाले घर में ही है। बगल वाले घर में है उसके। हाँ यार पता नहीं किसने यूजी मार दी। देख के आयुष, देख के स्नाइपिंग कर रहा है तो देख के करिए। इसके बगल वाले घर में, राइट वाले घर में, राइट साइड राइट साइड और राइट। इस वाले घर में बंदे हैं। कैंपिंग करके बैठे हैं, नहीं दिखेंगे इतनी आसानी से। वो अब तुम्हारा वेट कर रहे हैं, बस जोन बनने दो पहले, जोन बनने दो। अगर तुम्हारे एडवांटेज में बना तो तुम कैंपिंग करना, नहीं बना तो भगना सीधे गाड़ी उठा के। भाई 3 नंबर गाड़ी I लेके आ need जाना यार। consumables. मेरी क्रेट में डली है, मेरी क्रेट में बहुत सारा सामान डला है, ले लो। स्मोक कर देना। अरे मेरी क्रेट में एक से ले लो और कहाँ स्मोक कर दो एक क्योंकि तुम ओपन में हो। मेरी क्रेट लूट लो। ओ तेरी। भाई कहाँ गया स्मोक। आयुष सामने देख, मिस हुआ। सामने इस घर में स्कोपिंग कर आयुष, स्कोपिंग कर। बंदे खिड़की पे हैं। दिखा देख थोड़ा राइट में देख। देखिए रहे बंदे, हेडशॉट मार सकता है तू। अरे इतनी जल्दी फायर नहीं करना था। लोकेशन मत दे उनको अपनी। भाई भाई तीनों सब एक पास मत आओ भाई। अलग अलग पेड़ पे जाओ भाई। दूसरी टीम भी आ गई। तेरे ऊपर हुई फायरिंग बोला था। यहाँ स्मोक कर दे और यहाँ पे मेरी क्रेट टूट ले पहले। बंदे आ रहे हैं आयुष, तेरे पास आ रहे हैं। राइट साइड से आ रहा है कोई, जहाँ तक मेरे को लग रहा है। देख के बढ़िया जोन में ही है तू, जोन में ही है। बहुत सही। 2 बंदे बच्चे केवल। हेल्थ लगा हेल्थ। ड्रिंक पी ले। अब बंदे रश करेंगे। सिर्फ 2 बंदे हैं, सिर्फ 2 बंदे। 2 बंदों को मारना है, आराम से मार लोगे। गाड़ी देख के, गाड़ी फटी ना तो तू भी फटेगा साथ में। हम्म। जगह चेंज कर। भाई मैं अगर एक को मान दूं तो दूसरे को देखना दूसरा गोली कहाँ से मारता है, ठीक है।
आयुष भाग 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 भाग। अभी रुक जा रुक जा रुक जा। तुम लोग बंदे उनके देख ऊपर लिए कर सकते हो। बंदे देख लिए। दो बंदे आ रहे हैं, आ रहे हैं। एक बंदा आया एक बंदा आया। अबे देख के थोड़ा सा आगे मार मार मार, तेरे को मार देगा वो। स्नाइपिंग के भरोसे मत बैठ अब। भाई बूंदो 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 सालों को बूंदो। एक बचा है, बस एक बचा है। बस एक बंदा बचा, उसको मारना है। चिकन डिनर है फिर तो। उस वाले बंदे को पूरा खत्म किया। वो मर जाएगा, सामने उसका सामने रिवाइव नहीं। आयुष तेरे सामने। वो खत्म हो जाएगा। बस एक बंदा बचा है। राइट साइड देख, राइट साइड। वो सॉरी लेफ्ट साइड है। भाई गोली स्नेक चले बन के सब लोग बैठा है एक साथ कहीं पे। चला देना। नेटिंग करो नेटिंग करो नेटिंग करो। रैंडम नेट डालो, उठ के भगेगा अगर होगा तो। वो मार भाई मार आयुष। स्नाइपर छोड़ मर जाएगा भाई। गया भाई। एक बंदा मारो, एक बंदा ही बचा है, मार दो। यस। बढ़िया। बूम, जीत गए।